बंदहरा कथेला बंदहरा लेकिन पूरी गंदगी कर देंगे। ये जमीन गैया जिससे अभी तो नहीं पड़ता है पानी हवाए वो वीडियो बनाते हैं फिर बीच में बंद कर दिया और दूसरा चैनल फिर से नया चैनल खोले हम वीडियो बनाते हैं। जगह घूमने के लायक इससे थोड़ा ठीक है। बाकी तो गंदगी कचड़ा ही कचड़ा हो गया पूरा। पानी गिरते तब साफ रहते। ऐसा वीडियो बनाते रहूँ रोज एक दो वीडियो डालते रहूँ करके सोचे हूँ इससे कि वीडियो बनाते रहे फिर डालने में बात रहे टावर की हमारे यहाँ नेटवर्क नहीं रहे। थोड़ा बाहर जाते हैं थोड़ा बहुत टाइम मिल जाते हैं नेटवर्क चला के तो फिर से वीडियो बनाना यूट्यूब चैनल में हम जानते हैं आगे जाने का जाए के बाद उसके बाद कोई पड़ा हूँ भैया बनाते तो इसमें वीडियो तो बनाते हमारे यहाँ के नहीं कुछ भैया उनके वीडियो वाला देखे हूँ फिर आते हमारे गाँव वीडियो बनाते तो हमारे यहाँ आके कई लोग बोलते वाटरफॉल करके हमारे यहाँ तो इसमें कितने हवे लेकिन हम तो नहीं जानते रहे इसमें लगा थे वाटरफॉल नहीं बोला जाए मतलब झरना।